अरे देख तो कहीं रेड क्रिमिनल दिख रहा है। जहाँ कीचड़ हो वहाँ जाने दो चाचा। भैया पेट्रोल और डीजल का क्या भाव है? मैडम पेट्रोल 150 रुपया और डीजल 100 रुपया। ठीक है 20 रुपए का डीजल दे दो। पर मैडम आपकी स्कूटी पेट्रोल से चलती है, पेट्रोल दे दूं? नहीं नुबड़े, पेट्रोल बहुत महंगा है। चल चुपचाप मुझे डीजल दे दे। अरे रुको सकुड़ी, मैं तुम्हें सस्ता ब्लैक पेट्रोल देता हूँ। ओए सुन, इसे 20 रुपए का पानी मिला के केरोसिन डाल दे, इसका रोज का है। ओए मुझे लेट हो रहा है, चल 100 रुपए का पेट्रोल पार्सल कर दे। ओए छोटू, साइकिल में पेट्रोल ना डले से चल भग जा यहाँ से, उड़। ओए 8वीं फेल, मुझे भी पता है साइकिल में पेट्रोल नहीं डलता बल्कि डीजल डलता है। और तुझे नहीं मालूम पेट्रोल पंप पे मोबाइल का इस्तेमाल नहीं करते। अरे छुटकू, तो तू मेरा के बिगाड़ लेगा, उड़। ओए मुझे छुटकू बोलता है, कस्टम में आ जा, वन टैप मार दूंगा। और बाबू मोसा, आडम चाचा आ रहे हैं। अरे तुझे तो कहीं देखा हुआ लगता है, पर मैंने आपको कहीं नहीं देखा। चले जाओ यहाँ से। चाचा मेरा भाई मिल गया। रेड क्रिमिनल, तुझे ऐसी क्या जरूरत पड़ गई थी जो तू पेट्रोल पंप पे काम करने लगा? अरे सासा, अब मेरी कोई औकात नहीं रही फ्री फायर में, क्योंकि मैं रिटर्न आ गया। सब मुझे निकल नुबड़े बोल के किक मारते रहते हैं लॉबी में, इसीलिए मैं रेयर बंडल निकालने के लिए डायमंड जमा कर रहा हूँ। अरे तन्ने डायमंड की जरूरत से, चल मेरा एक काम कर दे, तन्ने रातों रात डायमंड किंग बना दूंगा। हमारे पूर्वजों का बेशकीमती खजाना चोरी हो गया से, उसे वापस ला दे। ठीक है, हम तुम्हारे पूर्वजों का खजाना ले आएंगे, बस डायमंड तैयार रखना। और एक चीज का ध्यान रखना, जिसने भी खजाना चोरी किया से वो बहुत बड़ा माफिया से, अगर पकड़े गए तो वो जिंदा ना छोड़ेगा। बाबू मोसाई, मैं 1 लाख डायमंड ले आया हूँ, चलो अब मुझे ये खजाना दे दो। मेरे साथ डील करने के लिए पहले तुझे मेरे साथ कस्टम खेलना होगा। अबे नुबड़ो, ग्लू वॉल लगाना आता नहीं और कस्टम खेलने की बात कर रहे हैं। चल क्रिमिनल भाग, खजाना उठा लिया है। और सासा, वो लोग आपको नहीं छोड़ेंगे। अरे वो तो अब तक लॉबी में भी चले गए होंगे।